हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आकाश चनियारा चैनल पे। आज हम करेंगे Redmi 4 का अनबॉक्सिंग, जो मैंने अभी अभी परचेस किया है अमेज़ॉन से। जो 7,000 कीमत पे मैंने ऑर्डर किया है, जो मेरे पास आ चुका है। अब देख सकते हैं यहाँ पे Redmi 4 लिखा हुआ है। बैक साइड में देखते हैं तो मेड इन इंडिया है। देखो 4100 mAh की बैटरी है, स्नैपड्रैगन 435 प्रोसेसर है, 13 मेगापिक्सल कैमरा है। जो अच्छी बात है, इसमें फिंगरप्रिंट भी आता है, तो 7,000 के रेंज में जो बहुत अच्छी बात है। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये पर मैंने निकाल दिया। देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या आता है। एक यहाँ पे भी और भी है, और यहाँ पे भी है। ब्लैक कलर पे है। यहाँ पे कुछ स्टिकर्स दिया हुआ है। हमने इसको ऑन किया, इसको 2 मिनट साइड पे रखते हैं। अंदर क्या पेपर वर्क है देख लेते हैं। ये कुछ डॉक्यूमेंट्री है जो यूज़र के लिए होती है कि कैसे क्या यूज़ होता है। और ये एक टिपिन दिया हुआ है, और चार्जर केबल है, और चार्जर है। जो अच्छी बात है। जैसे आपको पता है रेडमी में ईयरफोन नहीं आता है, वैसे इसमें भी ईयरफोन नहीं है। जो एक पिन दिया हुआ है जो सिम प्लॉट के लिए, जो अच्छी क्वालिटी पे। चलो देखते हैं फ़ोन पे, फटाफट उसका सेटअप कर लेते हैं, तो आपको उसकी डिटेल्स दिखाते हैं। स्किप इंग्लिश इंडिया, स्किप। इसमें वाईफाई कनेक्ट नहीं करते हैं, स्किप मार देते हैं। अभी टर्म एंड कंडीशन है, स्किप टॉल, स्किप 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 स्किप। और ये हो गया आपका फ़ोन ऑन। सेटअप कंप्लीट। बहुत टाइम ले रहा है ऑपरेट होने में। सो आप देख सकते हैं इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर पीछे दिया हुआ है। इसकी डिटेल्स जाने तो 13 मेगापिक्सल का कैमरा है, 5 इंच की HD डिस्प्ले है, 5 मेगापिक्सल का जो फ्रंट कैमरा है, जो सेल्फी कैमरा है, जो अच्छा परफॉर्मेंस है। और ये डॉक्यूमेंट में क्या है देखते हैं। ये यूजर्स के लिए है। वो माइक्रो सिम और SD कार्ड सॉल्ट के डिटेल्स दी हुई है। बाकी नॉर्मली यूजर्स के लिए। ये देखिए दोस्तों, फ़ोन का सेटअप कंप्लीट हो गया है। आपको उसको मैं उसका ये आपको उसका मैं कैमरा दिखाता हूँ। लाओ,
जो अच्छी क्वालिटी पे ही है। तो बस यही था Redmi 4 का अनबॉक्सिंग वीडियो। लाइक दीजिए, कमेंट दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों।